सरोजनी कपड़ों के लिए फेमस है, ये तो आप ऑलरेडी जानते होंगे। मैं बताती हूँ आपको कि 200 रुपए के अंदर आप यहाँ पे क्या क्या खा सकते हैं। सबसे पहले मेट्रो के सामने वाली गली पे मिलेगा आपको छोले समोसे, जो भी पड़ेंगे 30 रुपए के। फिर बगल में ही दुकान है उसकी 10 रुपए का वेफर्स उठा लेना यहाँ से। उसके बाद सीधे सीधे चलना, फिर आपको पार्किंग के नियर बाय मिलेगा हमारे भेल वाले भैया, जो कि मस्त भेल बनाते हैं। उसके बाद आ जाना यहाँ पे हमारे मोमोज पॉइंट पे, जो पड़ेगा आपको गेट नंबर 2 के पास। और यहाँ के मोमोज सच में ट्रस्ट में बहुत ज्यादा टेस्टी है। 70 रुपए की प्लेट थी और काफी टेस्टी थी। वैसे कमेंट बता दो कि आपको वेज मोमोज पसंद है फ्राई मोमोज। फिर मैंने कहा था आइसक्रीम नमक पारे।